एक छोटे से गांव में एक प्यारी सी बिल्ली और एक शरारती कुत्ता रहते थे। बिल्ली का नाम था मिन्नी और कुत्ते का नाम था शेरू। शेरू बहुत चंचल था और हर समय खेलना चाहता था, जबकि मिन्नी शांत और समझदार थी। शुरुआत में दोनों की बिल्कुल नहीं बनती थी। शेरू जैसे ही मिन्नी को देखता, उसके पीछे दौड़ पड़ता और मिन्नी डरकर पेड़ पर चढ़ जाती। एक दिन गांव में तेज बारिश होने लगी। नदियां भर गई और हर जगह पानी ही पानी हो गया। उसी समय मिन्नी एक छोटे से गड्ढे में गिर गई और बाहर नहीं निकल पा रही थी। वह बाहर नहीं निकल पा रही थी। वह डर के मारे जोर जोर से म्याऊं म्याऊं करने लगी। शेरू ने उसकी आवाज़ सुनी। पहले तो वह हंसा, लेकिन फिर उसे एहसास हुआ कि मिन्नी मुसीबत में है। वह तुरंत दौड़कर वहां पहुंचा और बिना सोचे समझे गड्ढे में है कूद गया। शेरू ने अपनी पूरी ताकत लगाकर मिन्नी को बाहर निकाला। मिन्नी बहुत खुश हुई और उसने शेरू को धन्यवाद कहा। उस दिन के बाद दोनों के बीच दुश्मनी खत्म हो गई और वे अच्छे दोस्त बन गए। अब वे साथ खेलते, साथ खाना खाते और एक दूसरे की मदद करते। मुसीबत में मदद करने वाला ही सच्चा दोस्त होता है। करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। चैनल को सपोर्ट करें, जल्दी से करो। मजा आया तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब।